अकेला चना भाड नहीं फोड सकता ये मेरी किताब जो उक्ति में शक्ति ये 25 मुहावरे लोकोक्तियों के उपर ही लिखी हुई कविता हैं उसका अर्थ के साथ कुछ कविता हैं तो मैं अभी वो पढ़ना चूँगी अकेला चना भाड नहीं फोड सकता जीवन की राह आसान नहीं चलना संबल कर गिर जाए कभी तू उठाएगा तुझा कोई हाथ ठाम कर हमेशा हमको कही न कही सहरा मिली जाता है इस दर से नहीं तो उस दर से कोई मिली जाता है बूंद बूंद मिलकर बन जाता एक विशाल काई सागर बूंद बूंद मिलकर बन जाता एक विशाल काई सागर अपने धुन में चलता रह तू बस अपने धुन में चलता रहे, होसलों का दामन ठामकर आवाम बनाएगा तू आवाम बनाएगा तू आवास को बस बुलंद कर, बदलाव भी दस्तक देगा, पूरे आगास के दमपर तो आगास जैसे होगी परवाज भी वेसे ही छिडेंगे और चीज़ें भी वेसे ही बनेंगी एक-एक कर उंगलियों को बना औजार मुठी भर एक-एक कर उंगलियों को बना औजार मुठी भर अकेला ना रह जाएगा अकेला ना रह जाएगा जब साथ करेंगे सब सफर डगमागाने लगेंगे कदम कभी भी हम लोग चलते चलते भी गिर जाते हैं डगमागाते हैं, सिचोशन से होते हैं जिन्दगी में डगमागाने लगेंगे कदम ठक जाएगा तू भी हार कर कंधा मिलाकर तू भी देख कंधा मिलाकर तू भी दूसरों के देख आएगा तुझे मन्जिल नजर कारवा गुजर जाएगा कारवा गुजर जाएगा समझोता से थोड़ा सा दोस्ती कर बहुत लोगों थे कंप्रमाइजिंग के स्टेट में नहीं होता है सो कारवा गुजर जाएगा समझोता से थोड़ा दोस्ती कर अकेला चना भाड नहीं फोड सकता गर तू जान लेगर पूरी करने को जिन्दगी का कलमा तू स्याही से दोस्ती कर हर रंग से भर दे इस नौक को हर रंग से भर दे तू इस नौक को छिड़क दे कोरे कागस पर धन्यवाद स्याही में डाल कर थोड़ा सा प्यार थोड़ा सा जादू परिवार वा परिजनों का साथ मिलेगा तब देखना नायब होगा सफर नजर घर से जब निकल था हमको पता ने किसकी नजर किसे किस तरह से देखती है खो जाए कभी भीड में भीड़िये ना कभी तुझे आए नजर हमसफर काम आए हमसफर तुमारा पार्टनर चाहे लाइफ वाई हस्बेंड हो या लवर हो या कोई भी हो को लिख हो पार्टनर हमसफर काम आए जैसे बीमारी को हो जैसे दवा का असर सुख दुख के साथ ही बनाकर सहेज रिष्टों की कद्र कर रिलेशनशिप से लोग आजकल डरने लगते हैं भागने लगते हैं लगता है कि हम अकेले काफी हमको क्या जरुरत है इसके लिए नीट्रल फैमिलीज के ज्यादा इजाध हुआ है अभी सुख दुख के साथ ही बनाकर सहेज रिष्टों की कद्र कर अकेले तेरा वजूद सुन्य अकेले तेरा वजूद सुन्य ले संग कारवा तु पूरा कर सफर धन्यवाद